بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، طبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا، رحمة للعالمين، أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد. والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائه أجمعين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. تمام حمد و ثنا خدا کی ہے کہ جس نے اس کائنات کو خلق کیا ہے. اس کائنات کے اندر اس نے ایک ایسی مخلوق کو بھیجا کہ جو ایک آئینہ ہے اور فقیر محض ہے. اور اگر آپ کائنات کو دیکھیں گے تو ہر وجود جو خدا نے خلق کیا ہے حقیقتاً خود سے کچھ نہیں رکھتا. جو بھی اس کے پاس ہے وہ منقص ہو رہا ہے خدا ہی کی صفات. ابھی جس مخلوق کی بات ہو رہی ہے وہ ایک انسان، وہ میں اور آپ. اس دنیا کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کے لیے ہر اس چیز کو مہیا کر دیا ہے کہ وہ اس کو استعمال کر کے خدا کے قرب کو حاصل کر سکے. تو جو دین ہے ہمارا، تھوڑا مومنٹ آگے آگے جو جائے، تھوڑا تھوڑا خاصا گیپ کر کے پیچھے سے ہمارے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو جو ہمارا دین ہے، اور میں اسی لیے ہمارا دین کہہ رہا ہوں کیونکہ رسول کا دین ہے، اور پھر ہم اس کو جب اپنا بنا لیتے ہیں تو کبھی ایسا بھی ممکن ہے کہ رسول کا دین نہ رہے. کیونکہ کوئی ایسا شخص نہیں کہ جس کے پاس دین نہ ہو. حتیٰ جو ایتھیسٹ اور ایگنوسٹکس بھی جو ہیں ان کے پاس بھی دین ہے. ایتھیسٹ کے بھی چرچز ہیں آج کل، اور وہ چرچز کے اندر جاتے ہیں. اب بندہ پوچھے کہ آپ ایتھیسٹ ہو تو آپ وہاں پہ جا کے کرتے کیا ہو، تو وہ آپ کو بتا دیں کہ ہم وہاں پہ جا کے اپنے آپ ہی کے اندر اس سکون کو ڈھونڈتے ہیں کہ جو ہمیں اس چرچ کے باہر نہیں ملتا. تو دین کو اگر آپ ایک نظام کا نام دیں گے، تعریف دیں گے، یا ان اصولوں کا نام دیں گے کہ جس کی کے بنا کے اوپر انسان اپنی زندگی کو کرتا ہے، تو ہر سسٹم یا جو انسان جس بھی انداز میں زندگی کر رہا ہے اس کو ہم دین کہہ سکتے ہیں. اب ہر طرح کی زندگی کرنے کے انداز سے انسان زندگی کے اندر ایک جگہ سے شروع کرتا ہے اور ایک جگہ پہ وہ ختم کرتا ہے. جس جگہ پہ وہ ختم کرتا ہے، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس زندگی کو ختم کرے گا تو جس مقام پہ پہنچے گا وہ ہے قرب الہی کا مقام. اس لیے آپ اگر دین میں دیکھیں تو جو بھی آپ کرتے ہیں یہاں پہ ہم آئے ہیں، یہ اس کا اگر کوئی ہم سے ہدف پوچھے، مقصد پوچھے، تو ہم اسے کہیں گے کہ عبادت ہے اور ہم قربتاً الی اللہ پر آئے ہیں. اب معاملہ یہ ہو جاتا ہے کہ ہر دین کے اندر ایک بحث ہے، جو کرسچینٹی میں بھی ہے، جوڈیزم میں بھی ہے، سب جگہ پہ. اگر آپ کرسچن سے پوچھیں کہ تم چرچ کیوں جا رہے ہو، وہ کہے گا کہ میں جنت چاہتا ہوں. جو سے پوچھیں کہ تم سنیگاگ کیوں جا رہے ہو، کہے گا مجھے جنت چاہیے. یعنی ہر شخص جو ایک دین کو مانتا ہے وہ کہتا ہے کہ مجھے جنت چاہیے. اور ساری ادیان کی جنگ اسی کے اوپر ہوئی. وہ ایک کہتا تھا کہ میں جنت جا رہا ہوں، دوسرا کہتا تھا میں جا رہا ہوں. اور جو اس دین کے اوپر نہیں ہوتا تھا وہ کہتا تھا کہ تم، یعنی جو استعمال کر دیں گے کہ
आप जहन्नमी, हम सही हैं, हम सिर्फ जन्नत में जा रहे हैं, आप कहीं और जा रहे हैं। ये बहस जो है वो आप कह सकते हैं कि जब से इंसान के पास दीन आया है, क्योंकि दीन तो एक ही है, दीन इंदल्लाह इस्लाम, एक ही दीन है खुदा के पास इस्लाम, ये बहस चल रही है। अब इसको थोड़ा सा अगर हम इस कॉन्सेप्ट को देख लें, इफ यू कैन अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट, इफ यू आर गोइंग टू बी मोटिवेटेड टू डू समथिंग, देयर आर टू वेज यू कैन गेट मोटिवेटेड, आइदर बाय गेन और लॉस। अगर आपसे कोई कहे कि ये काम कर दो, तो उस काम को करने के लिए जो आपको मोटिवेशन दी जाएगी वो दो तरह की है, या गेन की होगी या लॉस की। इसको एक और मिसाल देते हैं, जब आप बच्चे से कहते हैं कि होमवर्क कर लो, उसे कहते हैं आप होमवर्क कर लो, अगर करोगे तो मैं तुम्हें चॉकलेट दूंगा, नहीं करोगे तो फिर जो आजकल यहाँ आप नहीं वो पनिशमेंट कर सकते। तो मकसद बाप का या माँ का उस बच्चे को ना मारना है ना चॉकलेट देना, मकसद ये है कि ये बच्चा जिस सतह पे है, ये अपने बचपने में, इसको नहीं पता कि इल्म के कितने फवायद हैं, क्योंकि बच्चा है, समझता नहीं है, इसलिए इसको मोटिवेट करने के लिए, इसको ये काम करवाने के लिए, या तो हम इसको कोई तोहफा दे सकते हैं, या फिर कह सकते हैं अगर नहीं करोगे तो वी विल ग्राउंड यू। सही। अब आप आ जाएं, अल्लाह सुब्हान ने कहा कि भाई नमाज पढ़ो, अगर नमाज पढ़ोगे चॉकलेट देंगे, साथ साथ ही ना मिसालों को जोड़ें, क्योंकि हम में से कोई ना कोई इस जिंदगी के फेज में है कि जहाँ पे हमने हमारे बच्चे हैं, हमारी औलाद है, हम उनकी तरबियत करते हैं, और तरबियत के पहलू से हर इंसान, ये फिनोमेना है, कहीं पे भी चले जाए, कुछ भी हो जाए, किसी का भी निजाम हो, यही दो मोटिवेटर्स हैं, या गेन है या लॉस, दैट्स इट। आपको डर है इस बात का कि कोई अंदर आ गया तो मुझे टिकट मिलेगा, इसलिए आपने मास्क पहने। अगर ये डर हटा दें तो सबके मास्क उतरेंगे, चंद लोग होंगे वो शायद रख। अगर आपसे ये कह दिया जाए कि when you are on the highway there is no speed limit, you can go as fast as you want, no one's gonna give you any ticket, you think people are still going to drive at 110 or 120 kilometers an hour on the highway? They will be driving as fast. If the government was to say to you, you do not have to fill any taxes, no problems, we will say nothing to you. Would anybody fill taxes? So if you were to take any, because this is part of the way that human beings are at that level where we are all children, because we have not matured mentally, therefore there is a need for a system to put fear inside of your hearts so that you are straight, or to give you motivation of gain as such that you motivated enough to do anything and everything possible. This is a universal truth. इससे आप बच नहीं सकते। हर चीज को आप खोलेंगे तो यही दो चीजें मिलेंगी। ठीक है। अब आपने रोजा रखा, भाई किस लिए रखा? ताकि मुझे साथ ही साथ ही है ना, वो पॉइंट को बस आगे लेके जाने, मिसालें सेम ही है। रोजा रखा ताकि मुझे क्या मिल जाए? चॉकलेट मिल जाए। अभी चॉकलेट ही रखे। अभी चॉकलेट लगे मसल, ठीक है, मैं अपना, आप लोग मेरे बुजुर्ग हैं, आप मेरे से बड़े हैं, ठीक है, लेकिन मसल यहाँ पे एक आन साहब ने पढ़ा, अगर आप उनसे ये कहते हैं कि भाई तुम मर्सिया पढ़ो घंटा जो भी 45 मिनट पढ़ा, मैं तुम्हें $100 दूंगा, वो बंदा आपसे ये कह सकता है कि भाई तुम मुझे लालच दे रहे हो अपनी जिम्मेदारी को अदा करने, मैं जिम्मेदार हूं कि मैं पुरसा दूं इमाम जमान को, क्या भान अल्लाह, तुम मुझे क्या समझते हो कि मैं बच्चा हूं? क्या बात। अगर वो आपने $100 दिया, उसने रख लिया, इसका मतलब क्या है कि अभी तक उसको इस अजाए हुसैन कीमत का पता नहीं लगा। अगर उसको इसकी कीमत का पता लग जाए तो दुनिया के पूरा सोना चांदी आप
ला के एक जगह पे रख दे। क्या बात है, और इस जिक्र की कीमत वो पूरी नहीं कर सकता। क्या बात है, सुभान अल्लाह। हदीस में ये है कि अगर एक शेर पढ़ा जाता है आइमा मासूमीन या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, आप उसको अपनी जबान में बंद कह दें, अगर इंसान पढ़ता है तो जो खुदा ने वादा दिया है वो ये है कि उस शख्स को जन्नत के अंदर इतना बड़ा घर मिलेगा जो 6 गुना जमीन से बड़ा होगा। द स्पेस विल बी 6 times bigger than the actual space of the earth. And in that, the Anbiya, the prophets will come and shake that person's hand to congratulate of the reward that that person has received. Even the angels, they will come and shake their hand and congratulate them for the reward that they have received. If the person is convinced that this is the reward that I will get if my intention is pure in the hereafter, so why sell it for 100? Why sell it for 100? अच्छा, इसी तरह से अब वो हमें क्योंकि फर्क नहीं रहता कि जाकिर कौन है, अल्लामा कौन है, मौलाना कौन है, आलिम कौन है जी, तो कोई हमारे दरमियान में फर्क नहीं, किसी ने भी टोपी पहन ली वो अल्लामा बन जाता, किसी ने भी अबा कबा पहन ली। मसलन उसका अगर पहले पेशा ये था कि वो मसलन चूर्ण बेचता होता था, या वो पान की दुकान लगाता था, या वो माजल्ला मसलन गाने गाता था, या वो क्रिकेटर था, या वो खिलाड़ी था, या वो कोई भी उसका पहले था, उसने जब डिसाइड किया कि मुझे जाकिरी करनी है तो उसने टोपी पहन ली वो अल्लामा बन। अब उसके बाद हम भी उसी तकद्दस में, उस टोपी के तकद्दस में या उस लिबास के तकद्दस में, हम उस शख्स से जो है जो वो कहता है हम उसको मानते हैं। क्योंकि अब हमें ये अंदाजा नहीं रहा कि भाई अली के मानने वालों को इल्म के मियार का तो पता होना चाहिए। जिसको वो मानते हैं वो कहता रहा सुलूनी सुलूनी कबला अंता फिरूनी। आज वही उम्मत कंफ्यूज हो जाए कि एक आलिम कौन होता है और जाहिल कौन होता है। हमें बाकी के मामलात में मसला नहीं होता, सिर्फ जब दीन की बात आती है इसमें मसला हो जाता है। क्या बात है, बहुत हो। फिर उसके बाद क्या होता है कि ये जो इमाम हुसैन सलाम का खून आज माशाल्लाह दिख रहा है, ये 30,000 pounds for 10 days, I don't know, converted into Canadian dollars, I'm not sure how much that is. $60,000 for 10 days. Each day, how many hours? One and a half hours. As far as work is concerned. Right? So one and a half hour of work for 10 days. $60,000. Ab aap apna haal dekhiye, subah se sham 8 to 10 hours आप काम करेंगे, 11-12 घंटे काम करेंगे, और पूरे 365 days में मसलन 6 जो sick days हैं वो भी लेके बाकी वेकेशन 2 हफ्ते, आपके पास 60,000 नहीं आएगा। 60,000 का मतलब है कि अगर आप 1,20,000 या $1,50,000 कमा रहे तो उसके बाद आपके पास नेट 60,000 है। आप यहाँ पे लोग हैं जो बेहतर आपको अप्रोक्सीमेट दे सकते हैं। अब क्या हो रहा है कि ये जो मामला है हमारे लिए, ये अब हमें बुरा भी नहीं लगता, बल्कि हम फखर से बताते हैं हमने उस शख्स को बुलाया, उसको हम £30,000 दे रहे हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो अज़ा है ना, वो है एक दिल की हालत, और जिस शख्स ने जो इमाम हुसैन की अज़ा पढ़ रहे ना या उन रसूल के मिंबर पे बैठे हैं, अगर उसके दिल के अंदर हुब्बे दुनिया है, पहली बात यह है कि वो लायक ही नहीं है कि वो इस मिंबर पे बैठे। आपसे मियार की बात कर रहे हैं, उसके पास जितना मर्जी इल्म हो, अब हम यहाँ पे भी कह देते हैं अनलिमिटेड,
उसके पास जितना मर्जी इल्म हो, लेकिन अगर हुब्बे दुनिया रखता है उसका हक नहीं है कि मिंबरे रसूल पे बैठे। क्यों? क्योंकि हुब्बे दुनिया रखना रसूल के मिंबर के शान के खिलाफ है। रसूल के मिंबर के शान के खिलाफ है। क्यों? क्योंकि हुब्बे दुनिया ही वो चीज थी जिसने इमाम हुसैन के गले को काटा। शिम्र मलून पैकर था हुब्बे दुनिया का। इमाम हुसैन उससे कह रहे हैं, तुम्हें नहीं पता मैं कौन हूं, तुम्हें नहीं, तुम नहीं जानते मैं कौन हूं, मुझे पता है। तुम्हें मेरे जद की शफाअत नहीं चाहिए, मुझे जो चाहिए वो है जो मुझे वादा दी थी। ये छुरी जो चली है हुसैन की गर्दन पे, वो हुब्बे दुनिया ने चली। और जिस शख्स के दिल में हुब्बे दुनिया का एक जरा भर भी, लत्ती भर भी असर हो, वो इस मिंबर की शान है। वो खा नामो नमूद हो, वो खा जगह हो, खा वो पैसा हो, हर वो चीज जो इंसान को कुर्बे इलाही से दूर करती है वो हुब्बे दुनिया। म्यार चाहें आप? हर वो चीज जो इंसान को कुर्ब इलाही से दूर करती है वो दुनिया है, और उसके साथ मोहब्बत करना। आपने देखा उस नाम उन्होंने दिए अपने बावजाद के या जो मुर्खी ने, मैंने मिंबर पे मैं बैठ चुका था, मैं मिंबर पे बैठ चुका हूँ। मैं जो शान है इस मिंबर की वो ये है कि इस मिंबर से अगर ऐलान होगा ना किसी के नाम का, तो सवाए मासूम के या उनके जिन्होंने दीन के लिए कुर्बानियां दी, उसके अलावा इस मिंबर से ऐलान नहीं हो सकता। इसका तकद्दस इस जगह तक है। इस मिंबर से किसी और के बावजूद का ऐलान नहीं हो सकता। अगर होगा तो यह मासूम का होगा या उन लोगों का होगा कि जिन्होंने खून बहा के कुर्बानियां दे के इस दीन को बचाया। इस हद तक इसकी शान है। हम क्योंकि देख नहीं पाते, तो अब ये मामला आ रहा है कि सोच कर हमारी बचपन की सोच, यानी वही बच्चों वाली सोच है कि इतना हम खुदा के साथ सवाब की जो है ना स्पिरिचुअल ट्रांजैक्शंस करते रहते हैं। ये मुझे, मैंने इतना दिया अब मुझे 10 गुना दे दे, तो हम सवाब की ट्रांजैक्शंस करते हैं। अच्छा, आया ये सही है या गलत है? बिल्कुल सही है। किस हद तक सही है? जब तक इंसान बचपन है, कोई मसला नहीं। अल्लाह सुब्हान तआला का वादा है, उसने जो मोटिवेशन दी हुई है जन्नत भी है, और अगर काम नहीं करेंगे तो जहन्नम भी है, तो वो अपनी जगह पे है। लेकिन मकसद ये नहीं, दीन के आने का मकसद स्पिरिचुअल ट्रांजैक्शन नहीं। दीन के आने से ये जो स्पिरिचुअल ट्रांजैक्शन है ये मोटिवेशन है। क्या बात है, बहुत वाह। ये मोटिवेशन है, काम कुछ और है। बहुत ठीक है। काम जो है, देखें आप नमाज पर ही आपने कहा कुर्बतन इलल्लाह, सो फार सो गुड। कुर्बतन इलल्लाह आपने नमाज पढ़ी, कुर्बतन इलल्लाह आपने रोजा रखा, कुर्बतन इलल्लाह आप मस्जिद इमाम बारगाह में आए, मजलिस में आए, कुर्बतन इलल्लाह आपने सदका दिया, कुर्बतन इलल्लाह आपने खुम्स दिया, कुर्बतन इलल्लाह आपने अमर बिन मारूफ नहीं मुनकर किया, कुर्बतन इलल्लाह आपने सारे फरुआत के ऊपर अमल किया। अगर हदफ जन्नत होती तो आपकी नियत क्या होती? कुर्बतन इलल जन्ना। अभी कह रहे होते ना खुदा मैं ये काम करने लगा हूँ क्योंकि जो इसका मकसद है वो ये कि मैं जन्नत में चला जाऊं, तो जन्नत के करीब होने के लिए मैं नमाज पढ़ रहा हूँ। अल्लाह कह रहा है ये नहीं नियत है। जन्नत का वादा मैंने तुम्हें इसलिए दिया है कि तुम नमाज के लिए खड़े हो जाओ,
इस नमाज से जो तुम्हें फायदा मिलेगा वो ये है कि तुम्हारी तदहीर होगी, उस शीशे की तदहीर होगी, उस शीशे की तदहीर होने के बाद मेरे अस्मा उसके अंदर मुनक्किस होंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात, माशाल्लाह, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह। ये भी बात समझना है, शीशा आपने देखा होगा, शीशा जब गंदा होता है, when the mirror is dirty, whatever you put in front of the mirror, you can't see it. But if you were to clean the mirror, nowadays you have your cell phones, if the lens is dirty, right, you're trying to take a picture, blurry, you might not even see if it's blocked. Right? So all of the worships that we do, they are means. They are also not even our purpose. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. जो इबादत है वो खुद वसीला है, इबादत खुद हदफ नहीं है। क्या बात है, क्योंकि इबादत को करने के बाद आप एक जगह पे पहुंचते हैं, तो जिस जगह पे पहुंचे वो हदफ है। वरना तो खवारिज ने भी इबादत की, खवारिज ने कितनी इबादत की, आप गाड़ी नहीं सकते। इमाम हुसैन सस्सम के खिलाफ जो खड़े थे उन्होंने इबादत की, बनी उमैया ने, बनी अब्बास ने, सब ने इतनी बड़ी बड़ी मसाजिद बनाई, सारा कुछ किया, तो आया वो इबादत नहीं करते थे, शक खुदा की गुनाह करके मस्त होके भी आके इबादत करते थे। तो इबादत जो है वो वसीला है, वो हदफ नहीं है, आपको एक मकसद तक वो लेके जाता है। तो अगर आप ऐसा कहना चाहें कि पूरी की पूरे दीन का मकसद ये है कि इंसान उस जगह पे पहुंच जाए कि वो एक ऐसा शीशा बन जाए कि वो इतना साफ हो कि खुदा की सब सिफात उसके शीशे में मुनक्किस हो, ये बात समझ में आ गई। अब इसका मतलब ये हुआ, इबादत जो है वसीला है इस शीशे को साफ करने का। रसूल कहते हैं कि ये कैसे हो सकता है कि जिसके घर के बाहर जब एक चश्मा चल रहा हो, नदी चल रही हो, और पांच वक्त उसके उस नदी या चश्मे से जो है वो अपना गुस्ल करे और फिर भी वो गंदा हो। तो ये जो हदीस है इसको कहा जाता है कि जो पांच वक्त की नमाजें, कि जो शख्स पांच वक्त की नमाज पढ़ रहा है, कैसे हो सकता है कि उसकी रूह के अंदर गंदगी हो। जब हम वजू करते हैं अपने आप को ताहिर करते हैं, ये तहारत जिस्म की नहीं है, इसकी तहारत है रूह की। जब आप रोजा रखते हैं तो किस चीज को ताहिर कर रहे हैं, जिस्म तो बेचारा तड़प रहा है। यू आर प्योरिफाइंग योर सोल। सो इन शॉर्ट, इफ आई वॉज नॉट टू टेक योर टाइम, because time is the most precious thing, the one who wastes time, Allah subhanahu wa ta'ala has guaranteed that you will be in loss. The actual capital that we have to utilize to get to the place that we need to is time. Subhanallah. If you want to quantify it further, it's your breaths. A person will take 18 breaths in a minute. 18 breaths in 1 minute. If you were to now start calculating how many minutes are in the hour, so about close to 23,800 breaths you're going to take within that. You can keep on multiplying it by such and such. So in a person's life, all of these breaths can be actually told to you because they were counted. If a person lives to be 70 years old, in a day, if that person took 18 breaths per minute, and there are 60 minutes in an hour, and then 24 hours in a day, and then 30 days in a month, and so forth, you can calculate to the exact number of how many breaths you have. If you don't utilize this capital, you will not be able to be successful.
एक सलावत पढ़ दो। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। सो द पर्पस ऑफ ऑल ऑफ द वर्शिप, सब इबादतों का, पूरे दीन का ये है कि इंसान के अंदर तहारत है, ठीक है, सो दैट यू कैन बिकम प्योरिफाइड। नाउ इफ वी डू बिकम प्योर and we are pure from within our soul and this mirror sort of gets cleaned, what will happen is that the qualities of Allah subhanahu wa ta'ala are going to start reflecting in you. बहुत सारे मौजू जहन में आ रहे हैं लेकिन अब आपके चेहरों को भी मैं पूरा नहीं देख पा रहा, आंखों से पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्या करें, ठीक है। तो अगर हम यही समझ इतना देखें, आप मजलिस से उठेंगे ना तो आपके पास एक या दो चीजें आपको याद होनी चाहिए, ये मजलिस में ये हुआ, ठीक है, कि उसने ये बात की, एक या दो पॉइंट्स आपके पास होने चाहिए। अगर नहीं होंगे सवाब तो आपको मिल जाएगा, घर में बरकत आएगी इस मजलिस से, आपके घर में बरकत आएगी, आपके गुनाह माफ होंगे, तो कोई इसमें शक व शुबा जो आपने तबरुक दिया, जो लोग आए, जितने लोगों ने सूरह फातिहा पढ़ी, मरहूमीन को भी जाएंगे, घर की फजा भी साफ होगी, क्लेंजिंग होगी, सब कुछ है। जो इमाम हुसैन का मिशन है ना, वो वहीं पे रह जाएगा, सवाब मिल जाएगा, सवाब मिल जाएगा, इसमें कोई शक नहीं। देखें जो लोग, कुछ ऐसे लोग थे इमाम हुसैन ससम के खिलाफ जो लड़े हैं, वो सवाब लेने आए, उन लोगों ने अपनी दीनी जिम्मेदारी समझी थी कि आके इमाम हुसैन सतुसान को माजल्ला शहीद करें। जैसे असर का वक्त हो चुका और लोग कह रहे हैं कि भाई इसका गला काटो क्योंकि हमारी नमाज, लेकिन सवाब इंसान ले, सवाब अल्लाह सुब्हान व तआला ने रखा है, लेकिन उस सवाब का कभी कोई जकात भी निकाले कि खुदा की राह में, खुदा की राह में पैसे को तो आपको पता है, सवाब का पता क्या है, कुर्बानी, सवाब को अगर आपने करना है ना, जैसे आप पैसे के आप खुदा की राह में देते हैं, तो अगर आपने इतना सवाब कमाया है तो इस सवाब को लेके कुर्बानी, कुर्बानी का मतलब है अरबी में हर वो चीज जो आपको खुदा के नजदीक ले जाए, कुर्बानी, कुर्ब, ये सब उन्हीं उसी फैमिली में से, ठीक है। तो सवाब तो आपको मिलेगा लेकिन इमाम हुसैन साहब का मिशन अकेला रह जाएगा, ये नहीं करना। आप अपने घर में बरकत लेकर आए, देखिए हम जो बरकत लेकर आएंगे, रिज़्क़ मादी मानवी खुदा से मांगेंगे, बच्चों को बड़ा करेंगे, किसके किसके कुर्बान करने के लिए कर रहे हैं, वो सहने वक्त है ना जो जब आएगा, उसी के लिए बच्चों को बड़ा कर रहे हैं, उसी के इंतजार में हम बैठे, उसी के लिए हमने पैसा कमाया, उसी के लिए हमने इल्म सीखा, उसी के लिए हमने ये सब कुछ किया कि जब वो आए तो हम उसको दे सके। अगर हम ये काम नहीं करते, इमाम हुसैन के मिशन को आगे नहीं बढ़ाते, तो फिर मामला हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा कि ज़हूर के अंदर उस तरह से ताजील नहीं होगी, जबकि अगर हम इमाम हुसैन के मिशन को आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि इमाम ज़मान और इमाम हुसैन सल्लल्लाहु दोनों एक हैं। आप इमाम ज़मान की अगर है, उनकी विलादत का दिन आप देखेंगे तो उसके अंदर कहा गया ज़ियारत आशूरा पढ़ो या इमाम हुसैन की ज़ियारत की, इमाम हुसैन सल्लल्लाहु के लिए आप ज़ियारत पढ़े उसके अंदर इमाम ज़मान का नाम है, जिक्र है, और कहा गया है कि भाई हमने उनके यानी इमाम हुसैन के खून का बदला ले, पूरा जो इमाम ज़मान सल्लल्लाहु ने आके ऐलान करना है कि खून का बदला ले, ठीक है। तो आप इमाम हुसैन और इमाम ज़मान को अलहदा नहीं कर सकते, अब सिर्फ मौजू की तकमील तो हो नहीं सकती, दो एक जुमले आपको कह देता हूँ कि आप और मैं घर जाके देखें कि शीशा गंदा क्यों, अगर हमने जो ज़ोहरैन की नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद देखें शीशा कितना साफ हुआ, सुभान अल्लाह, अगर नहीं हुआ ना तो अभी और सफाई की जरूरत है।
बेशक इस मजलिस में आए जाने से पहले ये देखें शीशा कितना साफ है, क्या बात अल्लाह। अगर नहीं हुआ ना तो और मजलिसों में जाएं, अगर कुरान पढ़ा शीशा देखें कितना साफ हुआ, नहीं हुआ ना और कुरान पढ़ा, मातम किया मातम के बाद देखें शीशा कितना साफ, क्या बात नहीं हुआ ना तो और मातम, ठीक है। नोहा पढ़ा देखें शीशा कितना साफ, अगर ये शीशा साफ हो खुद ब खुद खुदा की सिफात मुनक्किस होगी, खुद ब खुद, क्योंकि गुनाह शीशे को गंदा करता है। आप लोगों को माफ करेंगे, आप सखी बन जाएंगे, ये जो सखावत और ये जो लोगों को माफ करना है, ये जो खुदा की सिफात है ना, ये इंसान की फितरत के अंदर है। अगर कोई खुदा को नहीं भी मानता उसके अंदर भी सिफात हैं, लेकिन ये इलाही सिफात नहीं, ये इलाही सिफात तब बनेंगी जब आप उस इलाह को मानते हैं जिसको आप मानते हैं, इमाम हुसैन सलाम ने जो जिस दीन को बचाया उस सच्चाई तक पहुंचे, जब आपके अकायद जब आपके असूल दीन या आपके फरू दीन आपके अखलाक सब एक दूसरे के साथ जुड़ जाएंगे और ये सिफात आपके किरदार के अंदर आएंगी, ये खुदा की सिफात है जो आपसे मुनाफिस हो। क्या बात सुभान, अगर हम नहीं करेंगे तो फिर शैतान की सिफात मुनाफिस, फिर गीबत मुनाफिस होगी, फिर केबर मुनाफिस होगा, फिर हसद मुनाफिस। तो जिस मतलब को आपके सामने पेश किया है उसका ये है कि आपके पास सब एक मियार है, आप ये देखेंगे कितना खुदा के नज़दीक है या आपका जो नफ्स है या आपकी जुरू है वो कितनी साफ है। इस शीशे को साफ करने के बहुत सारे जरिए हैं, जैसे अर्ज किया इमाम हुसैन की अज़ा आप कह सकते हैं कि बेहतरीन वसीलों में से है इस शीशे को साफ करना, बेहतरीन ये वसीला है। इसके अंदर इस फर्श अज़ा पे ऐसे ऐसे दिल आए जो मर चुके थे, खुदा से बहुत दूर जा चुके थे, लेकिन इस फर्श अज़ा पे आके लम्हों में चेंज हुए। एक मौलाना थे वो मजलिस में गए, उन्होंने अबाकबानी पहनी हुई थी, अंदर गए तो दो लोग बातें कर रहे थे, तो एक शख्स ने कहा कि मैं जो है वो पूरा साल मेरी जिंदगी के जितने रोजे थे वो मैं कर चुका हूँ, जो नमाजें कजा थी वो मैंने की, यानी मैंने पूरा साल 11 महीने रोजे रखे। मामला कहाँ से शुरू हुआ था, कहता मैं पिछले साल आया मजलिस में बैठा हुआ था, इमाम हुसैन सलाम के मसाइब में रो रहा था, मेरे जहन में ये सोच आई कि ये इमाम हुसैन ने जिस दीन की खातिर ये सब कुर्बानी दी थी मैं तो उस दीन की लाज नहीं रख रहा, कहता उसे एक सोच ने मुझे मुंतखब कर दिया और पूरा साल मैंने जो मेरी कजाएं थी मैं उसको पूरी करने की कोशिश की। इस पर्शे अज़ा पे बुज़दिल आएगा शुजा बन के जाएगा, इस पर्शे अज़ा पे एक शकी आएगा मुत्तकी बन के, इस पर्शे अज़ा पे एक जाहिल आएगा आलिम बन के, इस पर्शे अज़ा पे गुनाहगार आएगा गुनाहों को माफ करके। इस पर्शे अज़ा में ताकत बहुत है, इसको कम ना करें सिर्फ सवाब के। क्या बात है, इस फर्श अज़ा से जो हम ले सकते हैं, आप लायक बने ये फर्श अज़ा आपको दे, आप लायक बने इमाम हुसैन के मसाइब आपको दें। इसमें हकीकत है, आप सब रिसर्च हो चुकी कि अगर इंसान इमाम हुसैन सलाम के मसाइब में एक आंसू बहाता है उसके तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं, मुकुल्ला के गुनाह सारे माफ, वो ऐसे ही है जैसे वो अपने इस दुनिया में अभी आए, इसमें कोई शक व शुबा नहीं। मामला ये है कि गुनाह तो माफ हो गए एक आंसू से, लेकिन बंदा नहीं बदला, बंदा नहीं बदला, गुनाह तो उसने माफ करवा दिया, क्योंकि बंदा नहीं बदला अब वो वापस उसी तरह से गंदा।
तो वापस वही हरकतें। तो जो करना है वो ये कि हाँ गुनाह माफ है, ये गारंटी है, बरकत आपके पास है, सवाब आप गिन नहीं सकते, एक सलावात जो पढ़ी जाती है उसका जो सवाब है मलाइका नहीं गिन सकते, ये सब कुछ हमारे पास है। जो इस वक्त इमाम हुसैन के मिशन में कमी है वो हुसैन ही है। हुसैनी होना, हुसैनी बनना पड़ता। हुसैनी कौन? हबीब इब्न मसअद। हुसैनी कौन? गोर। हुसैनी कौन? बनी हाशिम। हुसैनी मैं हुसैन से, हुसैन मेरे से। हुसैनी एक मकाम का नाम है। हुसैनी हमें बनना है, हुसैनी पैदा नहीं होते, बनते हैं। आप किसी के घर में पैदा हो सकते हैं जो मुसलमान है, आप मुसलमान हैं, लेकिन इस्लाम और तस्लीम आपके दिल में तब आएगा। क्या बात, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब आप उसको लेकर आए, लेकर, अगर नहीं लेकर आएंगे तो मुसलमान तो आप हैं, लेकिन आप दिल में आपके तस्लीम नहीं, उसको लाना पड़ता है। आप डॉक्टर के यहाँ पैदा हो गए तो डॉक्टर हैं आप, नहीं है ना, आपको डॉक्टर बनना है। लेकिन जो हुसैनी होता है वो झूठ नहीं बोल सकता, जो हुसैनी होता है वो गीबत नहीं कर सकता, हुसैनी अना नहीं रख सकता, हुसैनी किसी को तकलीफ नहीं पहुंचा सकता, हुसैनी तोहमत नहीं लगाता, हुसैनी रिस्के हलाल कमाता है, रिस्के हराम कमा नहीं सकता। क्यों? क्योंकि वो हुसैनी। तो करबला के मफहूम में, करबला के माना में बहुत सारे हमारे लिए सबक है। ठीक है, हुसैनी हमें बनना है, हम बनेंगे। हमने काफी सारे स्टेप ले चुके हैं, मसलन मजलिस में आना, अजा को बरकरार रखना, ये उन स्टेप्स में से। बल्कि आज के जमाने के अंदर जो फिजिकली आप आए हैं, ये खुद एक बहुत बड़ा स्टेप है। बहुत सारे लोग ऑनलाइन सुन लेंगे, आपने कहा नहीं फर्शिया साहब पे मुझे जाना है, नहीं फर्शिया साहब पे मुझे पहुंचना है, ये जो आप पहुंचे हैं ये भी एक स्टेप है, बड़ा स्टेप है। बाकी के भी कदमों को जो है वो बाकी के स्टेप्स भी है। और जो कुर्बानी का मफहूम है वो मैं आपको बता चुका। करबला के अंदर इमाम हुसैन सलाम ने जो उनके पास था, जो उनके पास था उसको वसीला बनाया खुदा के इश्क। तो इमाम हुसैन सलाम जब फजर हो गई और जो है वो जंग शुरू हो गई, हजरत अली अकबर पास आते थे, इमाम हुसैन सलाम से इजाजत लेते थे, उससे पहले असहाब कहते थे नहीं, ऐसा नहीं, या हजरत अब्बास, यानी इजाजत उन्होंने बहुत दफा मांगी, इमाम हुसैन सलाम ने इजाजत नहीं दी। जब वो वक्त आ गया, इमाम हुसैन सलाम ने इजाजत दी, अब हजरत अली अकबर को इमाम हुसैन ने तैयार किया। हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम को तैयार किया, उनके हजरत अली अकबर एक, यानी उनका जो खल्क और खुल्क, एक खल्क होता है जिस्म और खुल्क कहते हैं उनके किरदार, तो खल्क और खुल्क में इमाम हुसैन ने अल्लाह सुब्हान व तआला से कहा है कि कोई ऐसा नहीं है जो रसूल से ज्यादा शुआत है। मैं इसको जिसको के भेजने लगा हूँ ना कुर्बान होने के लिए, ये गवाह रहना कि इससे ज्यादा रसूल से खल्क और खुल्क में कोई शुआत नहीं। कहते जब हमें जो बीबियां थी, बच्चे जो थे, वो हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम की तरफ जब निगाह करते थे तो उनको एक तसल्ली मिलती थी, जैसे हजरत अबुल फजल अब्बास से तसल्ली मिलती थी। हजरत अली अकबर जो है वो अलविदा कर रहे हैं, अब बीबियां जो है जो उनके पास एक तसल्ली थी वो अलविदा कह रहा है,
और अब जिस तरह से बीबियां अपना मुस्तकबिल देख रही वो और है। हजरत अली अकबर ने अलविदा किया, सवार हुए और जो है वो मैदान की तरफ जा रहे हैं। ये अब दुश्मन कह रहा है, कहता है कि हमने देखा एक जवान जिसका चेहरा चांद की तरह, घोड़े पे वो सवार था और खेमे से जैसे वो घोड़ा जो है वो आगे जा रहा था मक्तल की तरफ। उसने कहा हमने देखा कि एक शख्स जिसकी कमर झुकी हुई है, आफे से उसे बुजुर्गी के आसार नजर आ रहे थे। वो घोड़े के पीछे पीछे चल रहा था और ये जो जवान है वो कभी मुड़ के देखता था। एक जवान बेटे को आप उस तरह से खुदाफिस करें, अलविदा करें, उसको उस तरह भेज रहे हैं जिसका आपको पता है ये जो आदा है ये शख्स ने मक्तल में जाके बात। हम तसव्वुर में लाना चाहते हैं कि क्या हुआ होगा। आप अगर तसव्वुर में लाना चाहें ऐसा सोच सकते हैं कि एक निशाना है, हजारों के लिए एक निशान। जो मक्तल के अंदर जंग हुई है, जो शुजात हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम ने दिखाई, लेकिन साथ साथ बाबा की याद भी है। जो जंग करते थे करके फिर वापस आते थे बाबा की ज्यारत हो जाए, एक दफा फिर देख लो। बाकी कहते थे कि बाबा मुझे प्यास लग रही अब तीन दफा ऐसा हुआ। हजरत अली अकबर जब घोड़े से गिरा उसका सलाम अलैकुम या बाबर, इमाम हुसैन सलाम जब भी कोई आखिरी सलाम करता था, दुश्मन ये कहते हैं कि इमाम हुसैन बहुत तेजी से चलते थे। तेजी से इसलिए जाते थे कि उसके आखिरी सांस हो, उसको मैं देख सकूं। दुश्मन ये कह रहा है कि इमाम हुसैन सलाम के हजरत अली अकबर के पास आने से पहले एक मस्जिद और एक मुसलमान वाली पहले बोल चुकी थी। इमाम हुसैन सलाम ने बीबी को कहा अब वापस अब देख रहे हैं हजरत अली अकबर को। हजरत अली अकबर ने अपने सीने पे हाथ रखा, सीने पे हाथ रखे बेचे, ये हाथ क्यों रखे हुए? ये जब हाथ हटे हैं तो जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने देखा और जिस काम को वो बात नहीं करने जा रहा, हम लोग नहीं तसव्वुर कर सकते। जवान बेटे के सीने से बच्ची को निकालना एक बड़ा बात। कितनी ताकत चाहिए, कितनी ताकत चाहिए। बस ये तसव्वुर बस आखिरी से ज्यादा मुझसे नहीं होता। मैं जवान बेटे की लाश है उठा के खेमे तक लेकर देखा कि हुसैन जमीन पर बैठ गया, उसने अपने बेटे की कमर के साथ लगाई
उसने अपने दोनों पांव अपने बेटे के बाजुओं में डाले और जितना वो उठ सकता था उसने अपने आप को उठाया। हुसैन के कदम निशान बना रहे थे रेत में और अली अकबर के कदम वो निशान Yeah, yeah, yeah.